हाँ आज्ञा तंटी काटिदेला अंटीर छुरी एठी किंतु छुरी साजिला देसी बंधुक सफा करुथिले बारूद भर्ती करुथिले हठात बंधुकरू गुली फुटिला सेठी ही मनीष मरीगला। एमिति ही किछि घटना घटिछि गजपति जिल्ला रे। गजपति जिल्ला सेरंग थाना भुवनी पंचायत अंतर्गत सित्रीगुड़ा ग्राम रे। एठारे 35 वर्षीय बिरसान गमांगों जीवन नहीं बंधुक। सूचना प्रकार मृत व्यक्ति जनक गोटे घरे एकला थिले। परिवारर वृद्ध बापा माँ और स्त्री छुआ निकटस्थ अन्य एक घरे रही। 22 तारिख राति प्राय 10 घंटा समय मृत व्यक्ति जनक देसी बंधुकरे बारूद भर्ती करुथिबा समय असावधानता जोगु हठात गुली फुटी युवकर छाती बाजिथिला। बड़ धरणर शब्द शुणी परिवार लोके उक्त घर को जाई देखिला बेलकु रक्त जुड़ुबुड़ अवस्था युवकों मृतदेह पड़िथिला। मीना गमांग ग्राम सित्रीगुड़ा मोर भाई बिरसानु गमांग काली राति 10टार मद निशा बंदूक तार छाती रे लगे पठे देला सब तदंत कले पोस्टमार्टम आई छाली पोस्टमार्टम घर को नहीं निजे हत्या कर। 23 तारिख सकाळु घटना संपर्क में सेरंग थाना अवगत करथिले परिवार लोके। पुलिस एसडीपीओ माधव चंद्र नायकों नेतृत्व में एक टीम घटनास्थल में पहुंची अनुध्यान करथिले। मृत शरीरर डाहाण गोड़ हाथ और भिन्न भिन्न स्थान में बारूद चिन्ह रही बंधुकरे गुली भर्ती करुथिबा समय असावधानता वशतः एभली घटना घटिथिबा प्राथमिक स्तर में अनुमान करिथिबा एसडीपीओ सूचना देछन्ति। पुलिस मृत शरीर को उद्धार करी शव व्यवच्छेद पई पारलाखेमुंडी पठाइछि। एने सेरंग थाना रे एक अपमृत्यु मामला रुजु करी तदंत आरंभ करिछि। गजपति जिल्लारू देवाशीष कार्जिंग रिपोर्ट ओडिशा न्यूज नाउ।